How are you all? I hope so you are doing well. My name is Madhul and you are watching my YouTube channel Learn English with British. Hey guys, today I'm back with another lesson. मैं आज आपके सामने एकदम फिर से एक नया और ताजा ताजा लेसन लेकर आया हूँ. आज का लेसन हमारा है like how to say goodbye in other ways. Like आप और कितने अच्छे तरीके से goodbye बोल सकते हैं. As you are seeing on the board, जैसा आप देख रहे हैं board पे, exactly there are many ways are written to say goodbye. We'll focus on one by one. The first word is written here, see you later. Means this is a kind of informal way which you need to use with your friends and all. जब आप अपने दोस्तों के साथ होते हैं तब आप बोल सकते हैं इस sentence को, see you later guys, see you friends tomorrow, see you later tomorrow, okay? You can also say see you soon, see you later, otherwise catch you later. These are the three informal way which we use with our friend zone. जब अपने दोस्तों के साथ या फिर अपनी एक ग्रुप के साथ बैठे होते हैं तो हम वहाँ पे बोल सकते हैं see you later. Okay, that's fine. Next, we can say here bye for now. Okay, when you are just seeing your watch, when you are just reading the time, जब आप समय देख रहे होते हैं यार अब तो समय ज़्यादा हो गया, अब तो निकलना चाहिए, तो आप जल्दी में बोल सकते हैं bye. Okay, guys, now it's bye for now. Okay, next. This is the kind of formal way which we use in our profession and all. जब हम लोग office, job या फिर कहीं भी होते हैं तो वहाँ पे use कर सकते हैं अपने colleague से या फिर boss से या फिर अपने senior से. You can say have a nice day. एक बार फिर से बोलेंगे मेरे साथ में have a nice day. You can also say here have a good day. क्या बोलेंगे English में? Have a good day. You can use the both sentence here. Next, I can say here, take care. It's a kind of formal way. Like suppose that someone is ill, someone is sick and you are going to see them. And that time you can say not goodbye. You can say here, good, take care. Okay, जब कोई बीमार होता है तो उस कंडीशन में आप जाके बोल सकते हैं उसको टेक केयर. नेक्स्ट में आपको फोकस करूंगा यहाँ पर सी आप. या इट्स इज इनफॉर्मल वे टू से गुड बाय. ये एक ऐसा तरीका है जो हम सिर्फ और सिर्फ अपने फ्रेंड सर्कल में ही यूज कर सकते हैं, ठीक है? या फिर आप अपने कलीग्स के से भी बोल सकते हैं सी यू टुमारो या फिर सी आप. दैट्स व्हाई. नेक्स्ट आई एम सीइंग हियर आई एम लीविंग नाउ. इट मीन्स व्हेन यू आर जस्ट इन हरी, जो आप जल्दी में होते हैं तो आप बिना बताए किसी को बोल सकते हैं ओके गाइस आई एम लीविंग, मैं निकल रहा हूँ अब. नेक्स्ट सेम हियर आई एम लीविंग नाउ की जगह पे आप ये भी बोल सकते हैं आई हैव गॉट टू गो. मीन्स अब आपको मजबूरी में जाना है. यू डोंट वांट टू गो बट इट्स योर कंपल्शन, यू हैव टू गो. सो यू कैन से आई हैव गॉट टू गो. क्या बोला इंग्लिश में? आई हैव गॉट टू गो. इन शॉर्ट यू कैन से आई गॉटा गो. शॉर्ट में क्या बोलेंगे? आई गॉटा गो. That's fine. I've gotta go. What you must be thinking like what's the meaning of short form and all. A new lesson, a old lesson about short forms. You can just go in the link in description. आप ढूंढ सकते हैं हमारे लिंक को जो डिस्क्रिप्शन में है. आपको ढूंढना होगा तो आप got to go short form या short form का एक lesson बना हुआ है वो आप चेकआउट कर सकते हैं. Next, it's kind of new idiom. You can say I'm history. एक बार फिर से बोलेंगे मेरे साथ में I'm history. Do not say मैं इतिहास हूँ in Hindi. And history means जब आप चले जाते हैं किसी एक जगह से तो उस जगह पे आप नहीं रहते हैं, वहाँ पे आप बोल सकते हैं yes I'm history now. Okay. Next मैं आपको बताऊँगा यहाँ पर you say here to people see you tomorrow means कल मिलते हैं आपसे. You can say see you tomorrow when you are in your like college office and in your friend's home. You can say see you tomorrow. Next, I would like to say here, मैं अब जाना चाहूँगा. Simple, it's a simple sentence to say goodbye. मैं अब जाना चाहूँगा. I would like to go. या फिर ये बोल सकते हैं आप लोग now I want to go. मैं जाना चाहता हूँ. You can also say I want to go. Yes, exactly, it's right. You can say I want to go. या फिर I would like to go. मैं अब जाना चाहूँगा. Next, here we can say I must go means you are just about to go. आप बस जाने ही वाले हैं. कभी अचानक से आपके पास कॉल आ जाता है आपके डैड का या मॉम का, वो बोलती है बेटा तुम कहाँ हो, तुम अभी तक आए नहीं हैं. तो वहाँ पे आप बोल सकते दोस्तों से यार दोस्तों अब मुझे चलना चाहिए, अब मुझे जाना चाहिए, आई मस्ट गो. या फिर जब दो तीन चार लोग किसी मीटिंग में प्रेजेंट होते हैं और वहाँ पे आपकी कोई नीड नहीं है तो वहाँ बोल सकते हैं यार अब मुझे जाना चाहिए, आई मस्ट गो फ्रॉम हियर. मैं अब जाना चाहूँगा, आई मस्ट गो फ्रॉम हियर.
नेक्स्ट वी आर फोकसिंग हियर टॉक टू यू लेटर मींस मैं आपसे दोबारा बात करता हूँ. एग्जैक्टली गाइस इट्स अन अदर वे टू से गुड बाय. आप इसको भी यूज कर सकते हैं टॉक टू यू लेटर. फिर इसके रिप्लाई में आप बोल सकते हो मी टू. दैट्स फाइन. नेक्स्ट में आप बताऊंगा लेट्स कॉल इट टुडे. इट मींस व्हेन यू आर जस्ट ओपनिंग योर जस्ट इंस्टीट्यूट ऑफिस कोचिंग शॉप and in a ending time in evening in a night whenever you go back to home you say with your colleagues and all aap is word ko use kar sakte hain apne doston ke sath mein apne friends apne boss theek hai let's call it today miss aaj ke liye itna hai chalo kab kal milte hain. Next is your I look forward to our next meeting. I look forward to our next meeting means main intezar karunga apne दूसरे मीटिंग का. एग्जैक्टली आप ये अब यूज कर सकते हैं इन प्रोफेशनल यू कैन से इन बिजनेस ऑल्सो. यू कैन से लाइक मुझे इंतजार रहेगा आपसे दोबारा मिलने का. हाउ लाइक किसी से जब आपको दोबारा मिलने का लाइक इंतजार है तो आप वहाँ बोल सकते हैं आई लुक फॉरवर्ड टू नेक्स्ट मीटिंग. नेक्स्ट आई वांट टू से हियर I'm out of here. It means मैं अब बस यहाँ से निकलना चाहता हूँ. आपके पांच छह फ्रेंड जोन में आप अकेले ऐसे हैं जिसको घर जाना है. बाकी सब अपने अपने घर में है बैठे हैं. बाकी सब रूम्स में सेट हैं लाइक तो वहाँ पे आपको बोलोगे यार अब मुझे जाना है. I'm out of here. And the very last you can say peace out. It was old version. You can say it was old way to say goodbye. ये बहुत पहले हम लोग use करते थे. Peace out. Let's peace out. Okay. So guys, there are many ways to say goodbye. Many more ways. I will tell in next video. मैं आपको जल्दी एक और video में आपको नए नए तरीके बताऊंगा. और कितने तरीकों से आप other language में बोल सकते हैं goodbye. But मैं आपको एक तरीका जरूर बताना चाहूँगा. Sometimes we say to our friends, hasta la vista. English में क्या बोलना है आपको? Hasta la vista. फिर से बोलिए मेरे साथ में. Hasta la vista. That's fine. एक बार फिर से एक बार इस पे हम लोग नोट करते हैं. द फर्स्ट वन इज योर सी यू लेटर सी यू सून कैच यू लेटर. दीज आर योर इनफॉर्मल वे यू कैन से यू कैन यूज विद योर फ्रेंड्स एंड ऑल. बाय फॉर नाउ हैव अ नाइस डे टेक केयर सी या आई एम लीविंग नाउ आई हैव गॉट टू गो आई एम हिस्ट्री सी यू टुमारो आई वुड लाइक टू गो आई मस्ट गो टॉक टू यू लेटर. नेक्स्ट आपका लेट्स कॉल इट टुडे. I look forward to our next meeting. I'm out of here and peace out. That's enough from my side, guys. So, guys, आज के लेसन में आपको बताया कि how to say goodbye in other ways. And hope so you all enjoyed a lot my video. So, if you like my video, so do comment and like it. अगर आपको पसंद आया हो तो please comment box में जल्दी से मुझे अपने views दीजिए. और अगर आपको कोई lesson पढ़ना हो तो please guys, please give your reviews. It's enough for today. We'll meet soon again on in the next video. And तब तक के लिए hasta la vista.